चलो कोई मसला नहीं, छोड़ दो, मैं मूवी बना रहा हूँ। मेरे उससे ले लो, उस पे करो, उस पे मूविंग ऑब्जेक्ट पे। मैं बता दो तो मुझे, तो मैं सेट कर देता हूँ, तुम खुद ही सेट कर देना। ये होशियार लड़का है, ये क्या नाम है, ये लड़का है ना अपना, ये नाफी साहब का बेटा, बड़ा होशियार है, मुझे घर से बाहर है। वैसे तो तुम वैसे उसमें गैजेट्स में और लाइक उसमें क्या नाम है, आईटी बड़े अच्छे थे वैसे, अभी भी हो ना वैसे, माशाल्लाह। बात ये है कि उसमें नज़र होना चाहिए। अच्छा क्या नाम है शिराज भाई, अब हम लोग ना सूरज के इस तरफ आ गए, तो सूरज यहाँ पड़ रहा है ना, तो मेरे एक मोबाइल में कलर्स जो है ना बड़े प्यारे आ रहे हैं। पहले जो चीज़ उसमें ना उसमें डार्क ग्रीन आ रहा था, अब प्रॉपर ग्लाइट ग्रीन भी शो कर रहा है। ये देखो राइट हैंड साइड पे देखो, बकरे ऊपर चढ़े हुए हैं, ये उतारने पड़ेंगे लगता है बकरे ईद के लिए। बकरे जा रहे हैं यार। लंदन वेल्स में घोड़े नहीं है, दो घोड़े दिखते हैं अब तक, दिखे मुझे अब तक पूरे, कल से लेके अब तक जर्नी में 2 या 4 6 बस, ज़्यादा नहीं। सुभान अल्लाह। अच्छा, हमारे पीछे भी गाड़ियाँ हैं। अच्छा अभी अपना शुरू हो गई है। लगता है ये भी वही हुई आई। ये क्या कहानी करी इसमें, हैं? और क्या कहानी करी इसमें, बहुत जल्दी में लोग ना उसे पता है यहाँ गाड़ी कैसे चलाते हैं।